अगर आपको लगता है ट्रैकिंग बस वॉक ही होती है तो तुरंत आपकी ये मिसअंडरस्टैंडिंग दूर कर देगा। मैक्लोडगंज से शुरू होने वाला ये 9 किलोमीटर का ट्रैक शुरू तो फुल कॉन्फिडेंस के साथ होता है और आधे रास्ते तक आते आते बस एक ही सवाल होता है, भाई और कितना दूर है। रास्ते में पाइन फॉरेस्ट, क्यूट कैफेज और इतने मस्त व्यूज मिलते हैं कि हर 5 मिनट में फोटो लेने का मन करता है या फिर सांस लेने का। चढ़ाई थोड़ी नहीं काफी चैलेंजिंग है, लेकिन समिट पे पहुंचते ही लगता है कि हाँ भाई जन्नत है। एक तरफ धौलाधार रेंज, दूसरी तरफ कांगड़ा वैली और बीच में हम जो बस व्यूज देखकर अपने सारे दर्द भूल चुके हैं। और असली मजा तो तब आया जब हमने कैंप में ओवरनाइट स्टे किया। ठंडी हवा, हजारों तारे और इतनी शांति कि लगा इससे अच्छा कुछ हो भी सकता है। रात होते ही रेड मून को माउंटेन्स के पीछे से निकलता देखना, सुबह उठते ही माउंटेन्स का व्यू हमारे लिए बोनस था। और जब हम वापस नीचे उतर रहे थे तब अचानक बारिश शुरू हो गई। ट्रैक थोड़ा और चैलेंजिंग जरूर हो गया, लेकिन वही रेन और माउंटेन वाइब इस जर्नी को और भी यादगार बना गई। ओवरऑल अगर एडवेंचर चाहिए, व्यूज चाहिए और फ्री का कार्डियो तो तुरंत एकदम परफेक्ट है।